الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده أو كما قال عليه الصلاة والسلام يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم انتہائی معزز و محترم بزرگوں دوستوں اور نوجوان بھائیوں آپ حضرات کی خدمت میں استقبال رمضان کے حوالے سے آج کی اس بابرکت محفل میں مختصر اور محدود سے وقت میں چند گزارشات آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں. اصل بیان تو استاد محترم استاد العلماء شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا محمد افضل شاکر صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ کا ہوگا, اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ استاد محترم تشریف لا چکے ہیں, مہمان خانے میں یہاں موجود ہیں, اور استاذی مکرم نے باجماعت نماز یہاں پر ادا کی ہے. آپ اور میں اس حوالے سے خوش نصیب ہیں کہ مہینوں میں سے سب سے خوبصورت ترین مہینہ اور مہینوں کا سردار مہینہ رمضان المبارک وہ بالکل قریب ہے, اور ہم اس کی طرف جا رہے ہیں اللہ کی توفیق سے. خداوند لم یزل سے دعا کرنی چاہیے کہ خیر و عافیت کے ساتھ پروردگار عالی ہمیں اس مہینے تک پہنچائے, ورنہ ہم سے پہلے کتنے ہی ایسے مسلمان تھے جو پچھلے سال ان دنوں میں موجود تھے اور آج وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے. کتنے ہی ہماری مائیں اور بہنیں ایسی ہیں جو پچھلے رمضان المبارک میں موجود تھیں, عبادات کرتی رہیں, اللہ سب کی قبول فرمائے, اور آج وہ موجود نہیں, اس سال ان کی کمی محسوس ہوگی. تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک اور چانس دیا ہے, ایک اور موقع دیا ہے کہ ہم اپنے گناہوں کو بخشوا لیں, اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں, اپنا کھویا ہوا وقار دوبارہ حاصل کر لیں, اپنی گم شدہ میراث کو دوبارہ ہم سمیٹ لیں اور حاصل کر لیں. رمضان تو بڑا خوبصورت مہینہ ہے, یہ نیکیوں کا سیزن ہے, لیکن ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم نے اس کو کاروبار کا سیزن بنا دیا ہے. عید قریب ہوتی ہے تو جو پہلے سال کے دوران کچھ نہ کچھ عبادت کرتا رہتا ہے وہ ان دنوں آ کے وہ عبادت بھی چھوڑ دیتا ہے. کیوں جی, سیزن لگانا ہے جی, عید قریب ہے. کپڑے کا تاجر ہے تو اس کو لالچ ہوتا ہے میں عید سے پہلے کپڑے بیچ لوں. کوئی اگر درزی ہے تو اس کو یہ کوشش کرنی ہوتی ہے اپنے ذہن کے مطابق کہ میں اسی سیزن میں جتنا کما سکتا ہوں کما لوں. اگر کوئی اور جوتوں کا کاروبار کرتا ہے تو اس کی یہ لالچ ہوتی ہے کہ میں اسی مہینے میں سب کچھ میں نے حاصل کرنا ہے. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا
कि हम इस महीना में पहले से बढ़ चढ़ कर इबादत की तरफ अपने आप को मुतवज्जे करते और अपनी सोचों का महवर सिर्फ और सिर्फ रज़ाए इलाही को बनाते हुए हम सिर्फ और सिर्फ इस महीने में इबादत ही करते ज़्यादा से ज़्यादा और किसी धंधे में मसरूफ़ न होते। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, जब रमज़ानुल मुबारक आता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर कस लिया करते थे, जैसे एक बंदे को बहुत तवील व अरीज़ कोई सफ़र दरपेश हो तो वो कमर कस लेता है बड़ी मेहनत के साथ और बड़ी तैयारी के साथ वो उस सफ़र पर रवान दवां होता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी तरह रमज़ानुल मुबारक में कमर कस लिया करते थे और आप पूरी तवज्जो और इन्हमाक के साथ खुदा की इबादत में मसरूफ़ हो जाते। लेकिन हमारी शूमी किस्मत जैसे ही रमज़ान शुरू होता है हमें अपने कारोबार की पड़ जाती है ना। मेरे दोस्त, अगर पहले 11 महीनों में हमें सजदों की कसरत नसीब नहीं हुई तो मुझे इस महीना में अपने आप को कसरत से सजदे करने पे उकसाना होगा। अगर पहले 11 महीने मैं तिलावत कुरान मजीद से महरूम रहा तो इस महीने में मुझे हर मुमकिन कोशिश करनी होगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कुरान मजीद की तिलावत करूं। अगर पहले 11 महीने मैं सदक़ात और खैरात वाली खूबसूरत तरीन इबादत से महरूम रहा तो इस अज़ीमुश्शान महीने में अब मुझे तौबा करके ज़्यादा से ज़्यादा इस महीने में अल्लाह की राह में ख़र्च करने की आदत पड़ जानी चाहिए। अगर पहले 11 महीने मैं अपने मातहतों पे जुल्म करता रहा, उनको गालियां दे के बुलाता रहा, ये बहुत बुरी आदत है हम मुसलमानों की। चार पैसे क्या आ गए, बड़ी दुकान क्या मिल गई या बड़े ऑफिस में कोई बड़ी जॉब क्या मिल गई, अपने क्लास फोर के जिस तरह दोस्तों को हम बुलाते हैं, पहले गाली देते हैं बाद में नाम लेते हैं। तो अगर पहले 11 महीने मैं उनके साथ ये जुल्म और सितम वाला मामला करता रहा तो इस महीने में कम अज़ कम मुझे एक अच्छा इंसान बन के रहना चाहिए ताकि बकिया 11 महीने इस इबादत का असर हो। एक महीना खुदा को राज़ी करने के लिए अपने अखलाक इंसान संवार ले रमज़ान के महीना में तो उसकी बरकत से पूरे 11 महीने क्या पूरे 12 महीने पूरा साल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को हिदायत दे दे। लेकिन हमारी इस तरफ तवज्जो नहीं होती। जो मैंने आयत करीमा तिलावत की है उसकी तरफ आते हैं, दो चार बातें करके इजाज़त चाहता हूँ। उस्ताद मोहतरम ने बयान करना है, रमज़ान और कुरान इन दोनों का आपस में चोली दामन का साथ है। सबसे अजीम तरीन किताब, सबसे अजीम तरीन पैगंबर, सबसे अजीम तरीन उम्मत और सबसे अजीम तरीन महीना और इस किताब को लेके आने वाला सबसे अजीम तरीन फरिश्ता जिब्रील अमीन और भेजने वाला रब्बुल अरबाब है। आई वो किताब किस महीना में, रमज़ान में। तो अजीम किताब का अजीम महीने के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, इसीलिए हर रमज़ान में जिब्रील अमीन आते और रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुरान मजीद का दौर किया करते थे। क्या शान होगी, जिब्रील सुनाता है कुरान, नबी सुनता है, और फिर नबी सुनाता है, जिब्रील अमीन सुनते हैं, रमज़ान के महीने में। और आखिरी रमज़ान में तो दो मरतबा दौर किया रसूलुल्लाह ने। अल्लाह हम सबको अपने नबी की सुन्नत पर चलने की तौफीक इनायत करे। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास। परवरदिगार आली ने रमज़ान का तारुफ कराया, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, रमज़ान का तारुफ कुरान के ज़रिए कुरान के उनवान से। अगर तुम्हें महीना रमज़ान की फजीलत का इलम कोई नहीं, इसकी अहमियत का पता कोई नहीं, इसके दर्जे और इसकी अज़मत का पता कोई नहीं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं आओ मैं तुम्हें बताता हूँ मैंने इस महीने को कितना बाबरकत बनाया है कि इस महीना के अंदर
आसमानी किताबों में जो सबसे अजीम तरीन किताब है कुरान मुकद्दस, हमने उस अजीम शान किताब को इसी महीने में नाजिल किया है। यह है तारुफ रमज़ान का, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान। रमज़ान का वो अजीम शान महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। मेरे दोस्त, सिर्फ कुरान ही नहीं, मुफस्सिरीन किराम कहते हैं आसमानी जितनी भी किताबें हैं तमाम किताबों को अल्लाह ने रमज़ान में नाजिल किया है। हजरत मूसा अलैह सलाम पर नाजिल होने वाली तौरात हो, या हजरत ईसा अलैह सलाम पर नाजिल होने वाली इंजील हो, या हजरत दाऊद अलैह सलाम पर नाजिल होने वाली आसमानी किताब जबूर हो, चारों आसमानी किताबें इसी मुबारक महीने में नाजिल हुई हैं। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, रमज़ान का वो अज़ीम शान महीना है जिसमें फिर किताबों की सरदार किताब उम्मुल किताब वो क्या है जी, कुरान मजीद, वही इस महीने में नाजिल किया गया। और मेरे दोस्त, कुरान की तो शान ही अलग है, कुरान की तो फजीलत ही सबसे अनोखी है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्नु सलाम रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में चारों आसमानी किताबों का हाफिज भी है, आलिम भी है। रसूलुल्लाह के सारे सहाबा में एक हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम है। जलालैन में अल्लामा सुयूती ने लिखा है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये वो खुशनसीब सहाबी है जिसको चारों आसमानी किताबों का अल्लाह ताला ने इल्म दिया था। तौरात का भी हाफिज, इंजील का भी हाफिज, ज़बूर का भी हाफिज, जिस शक्ल में मौजूद थी। वैसे तो तारीफ़ हुई है उन किताबों में, यहूदियों के उलमा ने उसमें बड़ी तब्दीलियाँ की थी, लेकिन हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इनके पास तौरात का सही नुस्खा मौजूद था। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम तौरात के भी हाफिज़, इंजील के भी हाफिज़, ज़बूर के भी हाफिज़, कुरान मजीद के भी हाफिज, चारों आसमानी किताबों का इल्म रखने वाला। लेकिन मेरे दोस्त, कहना ये चाहता हूँ, जब इमामत की बारी आई, रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम को मुसल्ले पे खड़ा नहीं किया, चारों आसमानी किताबों का हाफिज और आलिम होने के बावजूद मुसल्ले इमामत अगर नसीब हुआ रसूलुल्लाह की ज़िंदगी मुबारक में, तो वो अबू बकर सिद्दीक को नसीब हुआ है। क्यों? कि बेशक आसमानी उन किताबों का इल्म ज़रूर है हज़रत अब्दुल्ला के पास, लेकिन अशरफुल किताब जो है, आज़मुल कुतुब जो है, वो है कुरान मुकद्दस। और कुरान मुकद्दस को सबसे ज़्यादा समझने वाला नबी के शागिर्दों में, नबी के मुरीदों में, नबी के सहाबा में सबसे बड़ा कुरान का अल्लामा अबू बकर सिद्दीक है। इसीलिए रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसल्ला इमामत सपुर्द किया अबू बकर सिद्दीक के। ये कुरान की शान है, और इसके अलावा और भी बड़ी शान है। कुरान को हासिल करने के लिए तो बकिया अंबिया दुआएं करते रहे, तरसते रहे, लेकिन ये अल्लाह ताला ने संभाल के रखा था आखिरी नबी की झोली में डालने के लिए, आखिरी नबी के सीने को इससे मुज़य्यन करने के लिए, और आखिरी उम्मत को ये किताब अल्लाह ताला ने अता फरमाई नबी के ज़रिए। तो बड़ी अजीम शान किताब है, और वो किताब नाजिल हुई किस महीना में? रमज़ान में। तो अगर बकिया 11 महीने मुझे तौफीक नहीं हुई कुरान पढ़ने की, सुनने की, समझने की, तो कम से कम मैं इस महीने में तो कुरान से ताल्लुक़ मजबूत कर लूँ, ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत। और सबसे महबूब तरीन अमल है यही, रमज़ान में कसरत से तिलावत की जाए। अल्लाह हम सबको तौफीक इनायत करे। सुनिए हदीस, रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मजतमा कौमुन फी बैतिम मिन बुयूतिल्लाह यतलून किताबल्लाह व यतदारसूनहु बैनहुम इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीना व गशियतहुमुर रहमा व हफ्फतहुमुल मलाइका व ज़करहुमुल्लाहु फीमन इंदहू औ कमा क़ाल अलैहिस सलातु वस्सलाम। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी कुछ लोग अल्लाह के घरों में से किसी एक घर में इकट्ठे होके कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, और सिर्फ तिलावत ही नहीं,
यतदारसूनहु बैनहुम, कुरान समझते भी हैं, कुरान समझने की कोशिश भी करते हैं। ऐसी कौम को अल्लाह चार इनामात अता फरमाता है। सबसे पहला इनाम कुरान पढ़ने और सुनने और समझाने वालों के लिए, समझने वालों के लिए, नज़लत अलैहिमुस सकीना, अल्लाह उनके दिलों पे सुकून और इत्मीनान नाजिल कर देता है। करोड़ों होने के बावजूद, महल्लात होने के बावजूद, प्रोटोकॉल होने के बावजूद, ओहदे और इक्तदार होने के बावजूद, हज़ारों मातहत होने के बावजूद, नींद की गोलियां खा के सोता है, नींद नहीं आती। क्यों? कि उसका सीना कुरान के नूर से मुज़य्यन नहीं हुआ, उसके सीने में कुरान का नूर पैदा नहीं हुआ, कुरान की मोहब्बत नहीं आई, कुरान समझा कोई नहीं उसने, इस वजह से बेचैन है। अल्लाह सुकून उन सीनों को अता करता है जो सीने मोहब्बत कुरान से लबरेज होते हैं। कुरान पढ़ने वाले, पहला इनाम उनको ये मिलता है, नज़लत अलैहिमुस सकीना, जितनी परेशानी हो अल्लाह उनको सुकून और इत्मीनान दे देता है। बड़े बड़े मसाइब के पहाड़ उनके ऊपर आ जाएँ, नो टेंशन, बगैर किसी फिक्र के, बगैर किसी परेशानी के झील लेते हैं। वो परेशानियों से ऐसे निकल आते हैं जैसे गुंधे हुए आटे से बाल आसानी से निकल आता है और पता ही नहीं चलता, क्योंकि दिल मुतमाइन होता है। और एक आदमी के पास हज़ारों वसायल हों, बहुत सा माल हो, बंगले हों, गाड़ियां हों, बिजनेस हो, कारोबार हो, हर किस्म की आसाइश हो, सहूलियात हों, फैसिलिटीज़ हों, लेकिन उसके बावजूद दिल में बेकरारी हो, तो समझ ले ये कुरान की मोहब्बत से और कुरान समझने से महरूम है, इसलिए उसका दिल में इत्मीनान नहीं है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह का सबसे बड़ा जिक्र है कुरान, और इसी कुरान के ज़रिए दिलों का इत्मीनान है। नज़लत अलैहिमुस सकीना, पहला इनाम ये मिलता है कुरान पढ़ने वालों को, उन पर सुकून नाजिल होता है। और दूसरा इनाम रसूलुल्लाह ने फरमाया, गशियतहुमुर रहमा, वो लोग अल्लाह की रहमत की लपेट में आ जाते हैं। सुकून की वजह भी यही है, गशियतहुमुर रहमा, जो कुरान पढ़ते हैं, कुरान सुनते हैं, कुरान समझते हैं, गशियतहुमुर रहमा, अल्लाह की रहमत उनको अपनी लपेट में ले लेती है। जो अल्लाह की रहमत की लपेट में आ जाए उसको वायरस कुछ नहीं कहते। बड़ा डरती है हमारी कौम, इतना खुदा से डरते तो अल्लाह के वली बन जाते, घरों में बैठ के मसाजिद को भी ताले लगा दिए। अल्लाह हक समझने की तौफीक दे, दफातर तो बंद किए ही किए, लेकिन वो जो जिस वजह से ये वबाएं आती हैं ना, हराम खाना, जिना, चोरी, डकैती, वो काम नहीं छोड़े, मस्जिद में आना छोड़ दिया है। जो बुरे काम इन बलाओं को और मुसीबतों को दावत देते हैं वो छोड़ने की तौफीक नहीं हुई। जिन कामों के ज़रिए इन वबाओं और बलाओं से बचना था उनको छोड़ बैठे, क्योंकि हमारी जिबिल्लत बन चुकी है, आदत बन चुकी है। तो गशियतहुमुर रहमा, वो अल्लाह की रहमत की लपेट में आ जाते हैं जो कुरान सुने, समझें, पढ़ें, पढ़ाएं। और नंबर तीन, हफ्फतहुमुल मलाइका, अल्लाह की तरफ से भेजे हुए नूरानी फरिश्ते उन लोगों को, उन लोगों के ऊपर अपने नूरानी पर फैला देते हैं, गोया कि हर तरफ से बाउंड कर दिया उनको, तो वो भी महफूज हो गए जिनके ऊपर फरिश्तों के नूरानी पर आ गए। हफ्फतहुमुल मलाइका। और चौथा इनाम रसूलुल्लाह ने फरमाया, ज़करहुमुल्लाहु फ़ीमन इंदहू, ये लोग तो वो थे जो ज़मीन पे बैठ के, फर्श पे बैठ के मेरा जिक्र कर रहे थे, कुरान पढ़ रहे थे, सुन रहे थे, समझ रहे थे, समझा रहे थे। मैं अरशों पे ऐसे लोगों के तज़किरे आम कर देता हूँ। ज़करहुमुल्लाहु फ़ीमन इंदहू, ये ज़मीन पे बैठ के खुदा का जिक्र करते हैं और अल्लाह अरशों पे बैठ के फरिश्तों की मजलिस में उनका जिक्र करता है। तो ये चार इनाम कुरान पढ़ने और पढ़ाने वालों को अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। इसलिए मेरे दोस्तों, कमर कस लीजिए, दुनिया के काम धंधे हों या ना हों, दीन के साथ मेरी इतनी मोहब्बत होनी चाहिए कि इस मुबारक महीने में मैं कुरान मजीद कसरत से पढूं, तिलावत करूं, तर्जमे के साथ पढूं। और आइए, दौरे तफसीर शुरू है, मैं दावत देने आया हूँ जामे मस्जिद मियाँ सुल्तान अली में, रहमतुल्लाह अलैह, जामे मस्जिद मियाँ सुल्तान अली और रईसुल मुफस्सिरीन, उम्दतुल मुदर्रिसीन, खुदवतुस सालिकीन, मुर्शिदुल उलमा, हज़रत मौलाना हुसैन अली अलवानी रहमतुल्लाह अलैह का लगाया हुआ ये पौधा है। ये मदरसा कायम उन्होंने किया था,
तो आज उसमें दौरा तफसीर अल्लाह की रहमत से पढ़ाया जा रहा है और अहले इलाका के लिए बड़ी खुशकिस्मती है। 55 तलबाए किराम आ चुके हैं और 20 तालिबात, और अब हमने तालिबात का ख़ुद दाखिला बंद कर दिया है। तो तालिबात, हाँ, अगर कोई मकामी तालिबात आना चाहें तो उनके लिए इजाज़त है, जो पढ़ के चले जाएँ। तो मकामी तालिबात अगर आना चाहें तो वो आ सकती हैं, लेकिन रिहायशी तालिबात के लिए दाखिला बंद हो चुका है क्योंकि हमारे पास वो जगह नहीं इतनी वसी। तो आइए दौरा तफसीर पढ़िए, कुरान सुनिए, कुरान समझिए। मुबारक महीना है, मुबारक घड़ियों में मैं और आप कुरान सुनें, पढ़ें, समझें। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक बंदा वो है जो कुरान की एक आयत समझता है, दूसरा वो है जो हज़ार रकात नमाज नवाफिल अदा करता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, एक आयत समझने वाले को अल्लाह ताला 1000 नवाफिल अदा करने वाले से बढ़कर सवाब अता फरमाते हैं। उस्ताद मोहतरम तशरीफ़ ला चुके हैं, मैं ज़्यादा बात नहीं करता, बस यही दावत दे रहा हूँ कि आप दौरे तफसीर में ज़रूर शिरकत करें, ज़्यादा से ज़्यादा कुरान मजीद को सुनें, इसको पढ़ें, समझने की कोशिश करें। और अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद मोहतरम अल्लाह ताला ने बड़ी खूबियों से नवाजा है, सिर्फ दीनी तालीम ही नहीं दुनियावी तालीम भी अल्लाह की रहमत से अल्लाह ताला ने दी। एमए इस्लामियात उस्ताद मोहतरम ने कर रखा है और एफएससी भी उस्ताद मोहतरम करके इस तरफ आए थे। तो आप ज़रूर तशरीफ़ लाएं, कुरान मजीद सुनें, अपनी औलाद को भी आप जाके बताएं, अपनी बेटियों को बताएं, बहनों को बताएं कि वो भी वहाँ पर हाज़िर होकर कुरान मजीद सुनें, रमज़ानुल मुबारक की मुबारक घड़ियों को अपने लिए बासआदत बनाएँ, कुरान सुनें, समझें। अल्लाह ताला हम सबको कुरान मजीद सुनने की तौफीक इनायत करे। और ये एक और खुशखबरी की बात है, ये 62वां सालाना दौरा तफसीर है, निसब सदी से ज़ायद वक्त हो चुका है तौहीद व सुन्नत के इस अजीम शान मरकज़ में कुरान मजीद की तफसीर पढ़ी और पढ़ाई जाती है। तो आप दोस्त वहाँ पर शिरकत की ज़रूर कोशिश करें और आके माहौल देखें। अल्लाह की रहमत से बहारें हैं कुरान मजीद की, उस्ताद मोहतरम बड़ी मेहनत से बावजूद अलालत के इतना सफ़र करके आपके आपको कुरान सुनाने के लिए तशरीफ़ लाए हैं। तो मेरा और आपका हक बनता है कि हम वक्त दें, कुरान मजीद सुनें और समझें। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए।